हकीम साहब, कुछ लोग खांस रहे होते हैं तो अचानक से बलगम आ जाती है। वैसे बलगम नहीं आ रही होती उनको, लेकिन वो क्या कहते हैं उसको, केरा कहते हैं आई केरा थिंक। कहते हैं तो जिसे। उसका क्या इलाज है? देखिए जी, उसका इलाज बहुत बेहतरीन है, जिसे पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग कहा जाता है, जिसमें गले में केरा रेशा गिरता है। बंदा बात कर रहा होता है तो बार बार वो थूकता है, थूक फेंकता है तो बलगम बाहर निकलती है, गले में खराश होती है। ऐसे जितने भी मरीज़ हैं जिनको केरे का मसला है, उसके लिए बेहतरीन चीज़ है कि आप अदरक का कावा शहद से मीठा करके आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप जो है ना लिवंडर जो है ना, जिसको उस्तखदूस कहते हैं, उस्तखदूस का जो है ना आप ले लें, उसके अंदर काली मिर्च थोड़ी सी ऐड करें, उसकी शहद के अंदर मजून बना लें। ये मजून जो है सुबह दोपहर शाम आप खाना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपकी जो पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग है वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी।